عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین, آج کا یہ مختصر پروگرام جو مسجد علی میں منعقد ہے, جس کا عنوان رزق حلال رکھا گیا, مجھ سے پہلے دو فاضل علماء نے آپ کے سامنے خطاب کیا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے. علماء کرام نے جو باتیں کہی ہیں وہ کافی اور وافی ہیں, لیکن چونکہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں بھی اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں, تو کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان کو بغور سننے, سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. میرے بھائیوں, رزق کا مسئلہ بڑا اہم ہے, اور آپ نے اکثر کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ انسان ہر چیز سے سمجھوتا کر سکتا ہے لیکن روزی سے سمجھوتا نہیں کر سکتا. آپ نے اکثر سنا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ روزی کو بڑی اہمیت ہے اور ہونا بھی چاہیے. روزی کی بڑی اہمیت ہے. سب سے پہلے ہم اس بات پر گفتگو کریں گے کہ روزی کا مالک ہے کون, انسان کو روزی ملتی کہاں سے ہے. اس کے بعد اس کے جو دوسرے مسائل ہیں آپ کے سامنے بیان کروں گا انشاءاللہ. روزی کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث کہ جب بچہ اپنے ماں کے پیٹ میں 4 مہینے کا ہو جاتا ہے, یعنی 120 دن کا, تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے. وہ فرشتہ اس کی تقدیر کو لکھتا ہے, جس میں یہ بات ہوتی ہے کہ وہ کب پیدا ہوگا, کب مرے گا, کتنا کمائے گا, کیا کھائے گا, اچھا ہوگا یا برا ہوگا, اس کی موت کیسے آئے گی, یہ ساری چیزیں لکھ دی جاتی ہیں. تو روزی کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے. ایک اور حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ایسی حدیث جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اللہ فرماتا ہے, اس حدیث کو حدیث قدسی کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندو, تم سب میرے محتاج ہو. اے میرے بندو, تم سب میرے محتاج ہو سوائے اس کے جس کو میں محتاجی سے باہر نکالوں. اے میرے بندو, تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھانا کھلا دوں, لہٰذا تم کھانا مجھ سے مانگا کرو. اے میرے بندو, تم سب ننگے ہو سوائے اس کے جس کو میں کپڑا پہنا دوں, لہٰذا کپڑا مجھ سے مانگا کرو. اے میرے بندو, تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں ہدایت دے دوں, لہٰذا ہدایت مجھ سے مانگا کرو. اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ روزی کا مالک کون ہے؟ اللہ. اس لیے ہمیں روزی کس سے مانگنی چاہیے؟ اللہ سے مانگنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے ہماری روزی لکھ دی ہے,
वो हमको मिल करके रहेगी। बल्कि एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरीके से इंसान के पीछे उसकी मौत लगी रहती है, दुनिया में जितने इंसान हैं उसके पीछे उसकी मौत लगी रहती है, जैसे ही मौत का वक्त आएगा उसको मौत हो जाएगी, वो इंसान मर जाएगा। वो ये नहीं देखेगी मौत कि इंसान घर में है कि बाहर में है कि बाथरूम में है कि रोड पर है, मौत आ गई तो उसको मरना है, वो कहीं भी हो। तो जिस तरीके से मौत इंसान के पीछे लगी रहती है, अल्लाह के नबी ने फरमाया इंसान की रोज़ी भी उसके पीछे लगी रहती है और वो इंसान उस वक्त तक मर नहीं सकता है जब तक कि वो अपनी रोज़ी को हासिल न कर ले। मालूम यह हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला ने रोज़ी का मामला बहुत साफ रखा है, इसलिए रोज़ी के मामले में इंसान को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने लिख दिया है, बस ढूंढने की ज़रूरत है, हासिल करने की ज़रूरत है, कोशिश करने की ज़रूरत है। उसके ज़राए हराम भी हो सकते हैं, हलाल भी हो सकते हैं। हराम ज़राए और उसके नुकसानात के ताल्लुक से आपने फाजिल मुकर्रर से समाअत फरमाया। अल्लाह तबारक व ताला सारे इंसानों के रोज़ी का मालिक है। अल्लाह ने फरमाया वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज इल्ला अलल्लाह रिज़्क़ुहा यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदाहा। जमीन के अंदर जितने भी चौपाए हैं, जितने भी जानदार हैं, उन तमाम की रोजी का मालिक कौन है? अल्लाह है। यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदाहा, वो उसके आर्जी जगह को भी जानता है, दायमी जगह को भी जानता है। आप बेंगलोर में रहते हैं, आपकी रोज़ी बेंगलोर में कब मिलनी चाहिए? अल्लाह को मालूम है। बेंगलोर से आप दूसरी जगह जाते हैं, आपके पहुंचने से पहले आपकी रोज़ी वहां अल्लाह पहुंचा देता। मालूम यह हुआ कि रोज़ी की जिम्मेदारी किसकी है? अल्लाह की है। हमारे पहुंचने से पहले अल्लाह हमारी रोज़ी वहां पहुंचा देता है। अल्लाह तबारक व ताला ने एक और मकाम पर फरमाया वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, तुम्हारी रोज़ियां आसमान में हैं और जो भी तुमसे वादा किया गया है वो कहां से आएगा? आसमान से आएगा। खुदा को भूल गए लोग फिक्र रोज़ी में, ख्याल रिज़्क है, रज़ाक का ख्याल नहीं। जो हमको रोज़ियाँ देने वाला है वो कहाँ है? ऊपर है, वो अल्लाह हमें रोज़ी देगा। वफिस समाई रिज़्क़ुकुम, आसमान में तुम्हारी रोज़ियाँ हैं। वमा तुअदून, और अल्लाह ने जिसका भी तुमसे वादा किया है वो तमाम कहाँ है? आसमान में है। अल्लाह ताला जब चाहेगा नाजिल फरमाएगा, रोज़ी भी नाजिल फरमाएगा, इज्जत भी नाजिल फरमाएगा, जिल्लत भी नाजिल फरमाएगा, यानी जो जो तुम्हारे नसीब में अल्लाह ने लिखा है वह आसमान से अल्लाह उतारेगा। अल्लाह ताला ने एक और मकाम पर फरमाया मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क़िन व मा उरीदु अन युत्इमून, हमें उनसे ये उम्मीद नहीं है कि वो हमको खिलाएंगे और हमें उनसे ये उम्मीद नहीं है कि वो हमको रोज़ी देंगे। रोज़ी अल्लाह देने वाला है, कोई अल्लाह को रोज़ी नहीं देता है, खाना खिलाने वाला अल्लाह है, कोई अल्लाह को नहीं खिलाता है। इसलिए रोज़ियों का सवाल हमेशा अल्लाह से करना चाहिए। एक और मकाम पर अल्लाह ने फरमाया अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम, अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम, वो अल्लाह ही है जिसने तुमको पैदा किया, सुम्मा रज़क़कुम, फिर तुमको रोज़ी दिया। अल्लाह जब चाहता है रोज़ी को बढ़ा देता है और जब चाहता है रोज़ी को कम कर देता है। कभी कभी रोज़ी बढ़ जाती है यानी इंसान बहुत ज़्यादा कुशादा हाल हो जाता है, और कभी कभी रोज़ी टाइट हो जाती है, इंसान ज़रा परेशान हो जाता है। ये रोज़ियों का घटना और बढ़ना ये भी किसके हाथ में है?
अल्लाह के हाथ में है। इसमें बड़ी मसलहत है। अगर अल्लाह ने घटाया है तो भी मसलहत है, बढ़ाया है तो भी मसलहत है। जो लोग गरीब हैं, जिनकी रोजी कम है, उनको खुश होना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो रोजी बढ़ा करके अल्लाह ताला हमको गुमराह कर दे, रोजी बढ़ा करके अल्लाह हमें फख्र व गुरूर में मुब्तला कर दे। इसलिए अल्लाह ने जिसको जिस हाल में रखा है उस हाल में खुश रहना चाहिए। अल्लाह हमें आज दाल चावल खिला रहा है, कल गोश्त रोटी भी खिलाएगा। जो अल्लाह आज तक पाला है आइंदा भी वही पालेगा। इसलिए हमेशा अल्लाह से खुश रहना चाहिए और अल्लाह के फैसले पर राजी रहना चाहिए। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस हमेशा हमारे जहन में रहे। आपने फरमाया मोमिन हमेशा फ़ायदे में रहता है, मोमिन हमेशा फ़ायदे में रहता है। जब उसको खुशी पहुंचती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है और ये शुक्र अदा करना उसके लिए फ़ायदेमंद है। और जब उसको तकलीफ पहुंचती है तो वो सब्र करता है, ये सब्र करना भी उसके लिए फ़ायदेमंद है। अल्लाह हमें जिस पोजीशन में रखे, जिस हालत में रखे, हमें अल्लाह के उस फैसले पर राज़ी होना चाहिए। ये अल्लाह तबारक व ताला की रोज़ी हासिल करने का एक बेहतरीन तरीका। लेकिन अल्लाह ने रोजियां तो लिख दी हैं, अल्लाह ताला ने रोजी देने का वादा भी किया है, लेकिन उसके लिए कोशिश करना किसकी जिम्मेदारी है? हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा कि हम तुम्हारे घर में तुम्हारी रोजी पहुंचा देंगे, हम तुम्हारे तकिए के नीचे पैसे पहुंचा देंगे। नहीं, अल्लाह ने क्या कहा? कोशिश करना, मेहनत करना तुम्हारा काम है, और रोजी हासिल करने में कामयाब करना किसका काम है? मेरा काम है। एक हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर तुम अल्लाह ताला पर उसी तरह भरोसा करो जिस तरीके से भरोसा करने का हक है, तो अल्लाह ताला तुम्हें रोजी वैसे ही देगा जैसे परिंदों को देता है। परिंदे सुबह को उठते हैं तो खाली पेट होते हैं, खाली पेट जाते हैं, शाम को जब वापस आते हैं तो उनके पेट भरे हुए होते हैं। बाज लोगों ने यह समझा कि अल्लाह पर भरोसा करने का मतलब यह है अल्लाह हमारे नसीब में जो लिखा है वो हमको मिलकर रहेगा। नहीं नहीं नहीं, ये सोचना गलत है। रोजी का मतलब, तवक्कुल का मतलब यह है कोशिश करना, मेहनत करना। जब हम मस्जिद से निकलते हैं, मस्जिद से निकलने की दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फजलिक, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरे फजल का सवाल करता हूं। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि फजल के माने रोजी। मस्जिद से निकलते वक्त, नमाज पढ़ने के बाद हम जब निकलते हैं तो अल्लाह से रोजी का सवाल करना, रोजी को ढूंढना चाहिए, रोजी ढूंढने के लिए निकलना चाहिए। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? फैजा कुदियतिस सलातु फंतशिरु फिल अर्ज़ वबतगु मिन फज़लिल्लाह, जब तुम जुमा की नमाज से फारिग हो जाओ तो बाहर निकल जाओ और अल्लाह की दी हुई रोजी को तलाश करो। वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह को कसरत से याद किया करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। मालूम यह हुआ, नमाज पढ़ना फिर रोजी के लिए निकलना, दौराने रोजी भी अल्लाह का जिक्र करते रहना। आज कितने लोग हैं शिकायत करते हैं, कारोबार नहीं है, बहुत परेशान है, नमाज पढ़ को निकले थे क्या? नमाज पढ़ को जब निकले तो दुआ पढ़े थे क्या? रास्ते में रोजी तलाश करने के लिए गए तो अल्लाह का जिक्र किए थे क्या? वसूल बताया गया, जाब्ता बताया गया। नमाज पढ़ करके जो निकलते हैं रोजी के लिए, उस रोजी में बरकत होती है। नमाज से निकलते वक्त, मस्जिद से निकलते वक्त अल्लाह से रोजी का सवाल किया जाता, दौराने तलाश रोजी, अल्लाह का जिक्र कसरत से किया जाता है। हमें चाहिए कि इन चीज़ों का ख्याल करें, हुसूल रिज़्क के लिए कोशिश करें, मेहनत करें। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में आपने देखा कि चंद नौजवान मस्जिद में बैठे हुए हैं, उनका अकीदा क्या था? हम मस्जिद में बैठे हुए हैं, अल्लाह हमको रोजी देगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा कि भाई तुम मस्जिद में क्यों बैठे हो?
नमाज हो गई तुम अभी तक गए नहीं, तो उन्होंने क्या कहा, नहनुल मुतवक्किलून अलल्लाह, हम लोग अल्लाह पर भरोसा करने वाले हैं। अल्लाह के भरोसे का गलत मफहूम निकाला उन्होंने। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना कोड़ा उठाया और दिया, कहा नालायक, तुम मुझे कुरान सिखाते हो, तुम मुझे तवक्कुल सिखाते हो, क्या तुमने कुरान मजीद की वो आयत नहीं पढ़ी, फ़ैज़ा कुज़ियतिस सलातु फ़ंतशिरु फ़िल अर्ज़ि वब्तगु मिन फ़ज़लिल्लाह, कि जब तुम नमाज से फारिग हो जाओ तो मस्जिद से बाहर निकल जाओ और अल्लाह की दी हुई रोजी को तलाश करो। तुम यहां मस्जिद में बैठ करके अल्लाह पर भरोसा करके कह रहे हो अल्लाह रोजी भेजेगा, जाओ निकलो। आज बहुत सारे नौजवान सिर्फ इसलिए नहीं कामयाब हैं कि वो सोचते हैं कि रोजियां हमारे घर में आएंगे। नहीं मेरे भाइयों, परिंदों के घोंसलों में अल्लाह रोजी नहीं भेजता है, परिंदों को अपने घोंसलों से निकलना पड़ता है, परिंदों को अपने घोंसलों से निकलना पड़ता है। हमें भी मेहनत करनी पड़ेगी, हमें भी जिद्दोजहद करनी पड़ेगी, हमें भी कोशिश करनी पड़ेगी। कोशिश करना हमारा काम है, कामयाब करना अल्लाह का काम है। अल्लाह ने फरमाया وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, हमने रात को लिबास बनाया, हमने दिन को रोजी बनाया। मालूम यह हुआ कि रोजी हासिल करने का तरीका क्या है, रात में आराम करें, गहरी नींद सोएं, ताजा दम हो जाएं, दिलो दिमाग काम करें, उसके बाद दिन में रोजी के लिए निकलें। आज हमने निजाम बदल दिया, आज हमने सिस्टम बदल दिया। आज बहुत सारे लोग हैं जो दिन भर सोते हैं, रात भर काम करते हैं। ये कानून फितरत से बगावत है। आप ये सोचते होंगे कि रात में काम करने वाला दिन में अपनी नींद पूरी कर लेता है, नहीं, रात की नींद में अल्लाह ने जो खासियत रखी है वो दिन की नींद में पूरी नहीं हो सकती है। आप देखेंगे जो लोग मुसलसल रातों को जागते हैं दिन में सोते हैं वो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। हमें चाहिए कि हम निज़ाम को ना बदलें, हमें चाहिए कि हम सिस्टम को ना बदलें। जो निज़ाम और सिस्टम को बदलता है वो कामयाब नहीं होता है। मेरे भाइयों, रिस्क के मामले में नाकामी का एक सबब यह है कि हमने रिस्क के जो तरीके थे उन तरीकों को बदल दिया। وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, हमने रात को आराम के लिए बनाया और दिन को रोजी हासिल करने के लिए बनाया। एक और मकाम पर अल्लाह ने फरमाया मिन आयात ही जाला लकुमुल लैल वन नहार, अल्लाह की निशानियों में से यह है कि उसने तुम्हारे लिए लैल बनाया, नहार बनाया। लैल के माने रात, नहार के माने दिन। अल्लाह ताला ने फरमाया लतस्कुनु फीहे, पहले लैल का जिक्र किया इसलिए पहले सुकून का जिक्र किया। रात में सुकून हासिल करो, रात में इत्मीनान से सो, और उसके बाद दूसरे नंबर पर नहार का जिक्र किया तो अल्लाह ने दूसरे नंबर पर क्या कहा, وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, ताकि तुम अल्लाह के फजल को तलाश करो। मालूम यह हुआ रात सोने के लिए है, दिन रोजी के लिए है। لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, ताकि तुम अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। निज़ाम को मत बदलें, सिस्टम को मत बदलें। इसी तरीके से एक और मकाम पर अल्लाह ने फरमाया हुवल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा, वही अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बराबर बना दिया ताकि तुम उसके अंदर उसके किनारों पर चलो। वकुलू मिर रिज़्क़िही, और अल्लाह की दी हुई रोज़ी को खाओ, खाने से पहले हासिल करना है, मिलेगा तभी तो खाएंगे। وَكُلُوا مِن رِزْقِهِ, अल्लाह की दी हुई रोजी को खाओ यानी तलाश करो। وَإِلَيْهِ النُّشُورُ, और उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। मालूम यह हुआ कि दिन में रोजी तलाश करना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। हमारे नौजवान जो डिग्रियां लेकर के बैठे हैं और ये सोच रहे हैं कि उनके घरों में रोजियां आएंगी, वो रखें अपनी डिग्रियों को और कारोबार के लिए निकलें, तिजारत के लिए निकलें, नौकरी के लिए निकलें। मेहनत में अल्लाह ने बरकत रखी है। घरों में रोजियां नहीं आती हैं, उसके लिए इंसान को मेहनत करनी पड़ती है, जफाकशी करनी पड़ती है, उसके लिए इंसान को बहुत ज्यादा तगोदो करनी पड़ती है। मेरे भाइयों, इंसान को चाहिए कि मेहनत से रोजी कमाए। आज गदागरी का मामला बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहा है। जिस मस्जिद से आप बाहर निकलेंगे चार फकीर जरूर मिलेंगे,
किसी भी मस्जिद से निकलेंगे आपको मांगने वाले मिल जाएंगे। वो अक्सरियत मुसलमानों की है। मस्जिद से बाहर निकले तो मांगने वाले, सिग्नल पर खड़े तो मांगने वाले, कहीं किसी से सलाम दुआ कर रहे हैं तो मांगने वाले, हर जगह गदागरी, हर जगह मांगना। मेरे भाइयों, ये क्या है? क्या मुसलमान का यही सेवा है? क्या मुसलमान की यही पहचान है? और अफसोस होता है, हमारे चंद नादानों की वजह से इस्लाम बदनाम हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी एक नौजवान आया था, उसने कहा, उसने सवाल किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम तो जवान हो, तुम तो मेहनती हो, तुम तो काम कर सकते हो। उसने कहा, अल्लाह के रसूल, मेरे पास कुछ नहीं है। कहा, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है? कहा, मेरे पास कुछ नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ देखो, हो सकता है तुम्हारे घर में कोई सामान मिल जाए। वो नौजवान अपने घर में गया, उसके घर में दो चीजें थी, एक चादर और एक लोटा, पानी पीने के लिए लोटा और ओढ़ने के लिए चादर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को उठाया, कहा, कौन इसको खरीदे? बाज लोगों ने इस हदीस पर कलाम किया है और बाज लोगों ने सही कहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन इन दोनों को खरीदेगा? एक सहाबी उठे, कहा, अल्लाह के रसूल, मैं इन दोनों को दो दिरहम में खरीद रहा हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो दिरहम में वो लोटा और चादर भी बेच दिया। अब वो नौजवान के पास कुछ भी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दो दिरहम उस नौजवान के हवाले किया और कहा, एक दिरहम का राशन लेकर के घर में डाल दो और एक दिरहम का कुल्हाड़ी खरीद करके मेरे पास लाओ। वो नौजवान गया बाजार में, उसने कुल्हाड़ी खरीदी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लकड़ी काट करके अपने हाथ से उसकी कुल्हाड़ी में दस्ता लगाया और आपने फरमाया, निकल जाओ यहां से, 15 दिन तक मुझे दिखाई नहीं देना। 15 दिन तक तुम्हारा काम क्या है? जंगल में जाओ, लकड़ियां काटो, बांधो, गर्दन पर रखो, ले जाकर बाजार में बेचो, 15 दिन के बाद मेरे पास आना। वो नौजवान कुल्हाड़ी लेकर के जंगल की तरफ जाता था रोजाना, सुबह सुबह लकड़ियां काटता, गट्ठर बनाता, कंधे पर रखता, बाजार में लाकर बेचता। 15 दिन तक मुसलसल ये काम करता रहा। जब 15 दिन के बाद वापस आया तो उसके जिस्म पर अच्छे कपड़े थे, चेहरों पर मुस्कुराहट थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, बहुत खुश हो गए, कहा, आ जाओ, कितना अच्छा तुमने काम किया, ये कितनी पाकीज़ा रोजी है, अपने मेहनत के, अपने हाथों की कमाई हुई रोजी है। 15 दिन तक तुमने मेहनत की, तुम्हारे चेहरे पर रौनक आ गई, तुम्हारे कपड़े, तुम्हारे जिस्म पर बेहतरीन कपड़े आ गए। मेरे नौजवानों, बोझ मत बनो, बोझ मत बनो। कितने नौजवानों को मैं जानता हूं, बूढ़े माँ बाप उनके लिए मेहनत करके कमा रहे हैं और नौजवान घरों में बिस्तर पर पड़े रहते हैं। यह है हालत हमारी। बहुत सारे लोग कारोबार में इसलिए नाकाम हैं, वो अपने स्टेटस के हिसाब से कारोबार करना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों को मैं बजाते खुद जानता हूं मैं उनसे कहता हूं, कारोबार शुरू करें, कहते हैं पैसा नहीं। अरे पैसा नहीं, जो 100 को 110 नहीं बना सकता है, वो 1 लाख को 1,10,000 नहीं बना सकता है। ये फार्मूला याद रखो। मेहनत करने वाले कभी भी मेहनत से जी नहीं चुराते हैं। जिस शख्स को 100 में 10 रुपया कमा करके 110 कमाना बनाने की सलाहियत हो, वही 1 लाख में 1,10,000 बना सकता है। आज ना करने के बहुत सारे बहाने हैं, करने वालों के लिए बहुत सारे रास्ते हैं। कितने ऐसे लोग हैं, मस्जिद के सामने टमाटर बेच करके, सेब बेच करके, छोटी मोटी बच्चों की चीजें बेच करके आज कमा रहे हैं, अल्लाह उनको बरकत दे रहा है। कितने लोग ऐसे हैं जो अपने सर पे गट्ठर रख करके घर घर, बाजार बाजार जाकर बेचते हैं। मेरे भाइयों, बड़े बाजार में जाओ, सामान खरीदो, 500 रुपए में 1,000 रुपए में, छोटे बाजार में उसको ला करके बेचो। इंशाल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है, अल्लाह ताला देगा, देगा और दे रहा है। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया हमें मालूम नहीं है,
जब हिजरत करके मक्का से मदीना आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दरमियान मुआखात कराया। हज़रत साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु जो उनके भाई बने, हज़रत साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अब्दुर्रहमान इब्ने औफ से, मैं मदीने का सबसे मालदार आदमी हूँ, मेरे पास दो मंजिला घर है, मेरे पास दो बीवियां हैं, आप दोनों बीवियों को देख लीजिए, दोनों घर भी देख लीजिए, नीचे पसंद करते हैं तो ऊपर पसंद करते हैं तो, जहां आप पसंद करते हैं मैं आपके लिए खाली करवा देता हूं, और मेरी बीवियों को भी देख लीजिए, जो आपको पसंद हो मैं तलाक दे देता हूं, इद्दत गुजरने के बाद शादी कर लें। मेरे भाइयों, घर भी मिल रहा है, बीवी भी मिल रही है, भाई खिदमत के लिए तैयार है, अब क्या चाहिए? हम होते तो क्या करते हैं? सब लेकिन नहीं मेरे भाई, बागैरत बनो। नौजवान बेगैरत होते जा रहे हैं। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ने साद बिन रबी के ऑफर को ठुकरा दिया और कहा, ना मुझे माल की जरूरत है, ना मुझे बीवी की जरूरत है, बाजार का रास्ता बताओ। साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको बाजार का रास्ता बताया। उन्होंने मेहनत की, बाजार गए, तेल खरीदा, घी खरीदा, पनीर खरीदा और बाजार में खरीद करके फिर दूसरे बाजार में ले जा करके बेचा। मेरे भाइयों, आप तारीख पढ़िए, साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको जो इशारा किया था बाजार की तरफ, उन्होंने तिजारत जो शुरू की, उस तिजारत में इतना फायदा हुआ कि अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में इतना आता है कि वो किसी मिट्टी को छूते थे तो सोना बन जाता था। मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनके माल में इतनी बरकत दी थी। तिजारत में बड़ी बरकत, छोटा मोटा कारोबार शुरू करो। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों को इस तरह से उभारा है और आगे बढ़ने की आपने उनको तलकीन की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स अपने सर पे बोझ रखे और गट्ठर रखे और ले जाकर के बाजार में बेचे, ये बेहतर है, ये बेहतरीन कमाई है उस कमाई से कि आप किसी के सामने हाथ फैलाएं, कोई देता है कोई नहीं देता। और आपने फरमाया, अल यदुल उलिया खैरुम मिन अल यदि सुफला, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है। हम और आप सोचें, हम देने वाला बनना चाहते हैं या लेने वाला बनना चाहते हैं? मेरे भाइयों, देने वाला बनो, अपनी गैरत को जिंदा रखो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से सहाबे किराम की तरबियत की थी। सहाबे किराम कभी किसी के ऊपर बोझ नहीं बनते थे। बाज़ सहाबा कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जुमला, इज़ा सअलत फसअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह, जब तुमको कोई चीज मांगनी हो तो अल्लाह से मांगा करो और जब तुमको मदद तलब करनी हो तो अल्लाह की मदद तलब किया करो। हजरत सहाबा कहते हैं कि हमारे जूती का तस्मा भी टूट जाता था तो हम अल्लाह से मांगा करते थे, हम अल्लाह से सवाल किया करते थे और अल्लाह हमें देता था। मेरे भाइयों, रोजी में अगर बरकत चाहते हैं, मेहनत करें, रोजियों को तलाश करें, रोजियों को ढूंढें। अल्लाह ने हमारी रोजी रखी है लेकिन ढूंढना हमको है। आपने शादी के कार्ड पर लिखा हुआ देखा होगा कि रिश्ते आसमान से बनकर आते हैं, हाँ सुना होगा, रिश्ते आसमान से बन, फिर भी ढूंढते हैं कि नहीं भाई? जब आसमान से बनकर आया है तो ढूंढने की क्या जरूरत है? अल्लाह ने बनाया है, ढूंढना किसको है? हमको है। लड़के लड़की का रिश्ता आसमान से बनकर आया है लेकिन ढूंढते हैं ना हम। तो इसी तरीके से रोजी भी अल्लाह ने लिखी है और हमारी रोजी भेज दी है लेकिन उसको ढूंढना हमको है। इसलिए रोजी को ढूंढें, मेहनत करें। अब आप सोचेंगे कि भाई मेहनत करना है, रोजी ढूंढना है, तो ये हलाल ही क्यों, दूसरा तरीका क्यों नहीं अपनाया जा सकता है? भाई रिज़्क़े हलाल ही क्यों?
इसलिए कि हलाल रोजी से ही इंसान की जिंदगी संवरती है, हराम रोजी से इंसान की जिंदगी तबाहो बर्बाद हो जाती है। रिज़्क़े हराम से इंसान को कितने नुकसानात होते हैं और उसकी कितनी शक्लें हैं, शेख हबीबुर रहमान सलफ़ी हफिज़हुल्लाह ने आपके सामने बयान किया है। मैं आपको बताऊं रिज़्क़े हलाल ज़रूरी क्यों है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहन नास, ऐ लोगो, कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ हलालन तय्यिबा, ज़मीन में जो पाकीज़ा और हलाल रोज़ी हमने दी है वो खाओ। किसका हुक्म है? अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ने ये नहीं कहा जो रोज़ी हमने तुमको दी है वो खाओ, क्या कहा? जो हलाल रोज़ी दी है वो खाओ। मालूम ये हुआ कि रोज़ी के लिए हराम तरीका अपनाना सही नहीं है। या अय्युहन नास, कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ हलालन तय्यिबा वला तत्तबियू खुतवातिश शैतान, शैतान की पैरवी न करो। अल्लाह ने हलाल तरीके बताए हैं, नबी ने हलाल तरीके बताए हैं, उन हलाल तरीकों से रोजी हासिल करने की कोशिश करो। वला तत्तबे उस शैतान शैतान की पैरवी ना करो। इन्नहु लकुम अदुव मुबीन, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। शैतान की पैरवी करोगे दुश्मन गुमराह कर देगा। इसलिए हलाल रोजी जरूरी है, हराम रोजी से इंसान को बचना जरूरी है। एक और मकाम पर अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, ऐ ईमान वालो, हमने जो तुमको पाकीज़ा रोज़ी दी है वो खाओ। वश्कुरू लिल्लाह, और अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम उसी की इबादत करने वाले हो। इन दोनों आयतों में अल्लाह ने क्या हुक्म दिया? हमने जो तुमको हलाल रोजी दी है वो खाओ। मालूम यह हुआ कि हराम रोजी हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अल्लाह के नबी और आपके सहाबा हराम रोजी से कैसे बचते थे? खजूर हलाल है कि हराम? खजूर हलाल है ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मेरे बिस्तर पर मैंने एक खजूर देखा, छोटा सा। कहते हैं मैं सोचा कि उसको खा लूं, खाने की चीज है, क्यों फेंकना। लेकिन मुझे ख्याल आया कि कहीं ये सदक़े का ना हो। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरे बिस्तर पर एक खजूर मिला और मैंने चाहा कि उसको खा लूं, लेकिन मेरे दिल में ख्याल आया कि सदके का ना हो, इसलिए वो खजूर मैंने नहीं खाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके घर वालों पर सदके की चीज खाना हराम है। यही वजह है कि हज़रत हसन इब्न अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सदके की खजूरें खा ली थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली उनके मुंह में डालकर खजूर को फेंक दिया था। कहा, बेटा ये सदके की चीज़ें हैं जो हमारे घर वालों के लिए जायज़ नहीं हैं। आपने सिर्फ शक की बुनियाद पर कि कहीं सदके का ना हो, आपने उस चीज़ को छोड़ दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आपके गुलाम ने मिठाई का डब्बा ला कर दिया। उस जमाने में गुलाम कमाकर अपने मालिक और आका को खिलाया करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो मिठाई ली और आपने से उसमें से खा लिया। खाने के बाद गुलाम ने पूछा कि अमीरुल मोमिनीन, जो मिठाई मैंने आपको खिलाई है, आपको मालूम है कि मैंने कहाँ से लाया था? कहा, नहीं मालूम तो नहीं है। कहा, जमाने जाहिलियत में मैंने झूठ मूठ की कहानत की थी और आज उसने उसकी कीमत दी और उसी की मिठाई खरीद कर मैं लाया था। आप पूरी दुनिया के मौलवियों से फतवा पूछ लें, अनजाने में जो चीज खा ले जायज है, अनजाने में जो चीज खा ले जायज है, और वो भी गुलाम ला कर दिया है। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब मालूम हुआ कि ये जो मिठाई मैंने खाई है ये कहानत की मिठाई है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी उंगली अपने हलक में डाला और जो कुछ भी पेट में था तय कर दिया। क्यों?
इसलिए कि अल्लाह ने हलाल खाने का हुक्म दिया, हराम खाने से मना किया है। हलाल और हराम तो छोड़िए, बीच में एक चीज है जिसको मुश्तबा कहते हैं, मुश्तबा चीजों से भी बचने का हुक्म दिया गया है। भाई एक चीज हलाल है आप खाएं, एक चीज हराम है आप बचें, कुछ मुश्तबा चीजें हैं, हलाल है कि हराम। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुश्तबा चीजों से भी बचें, इसलिए कि जो शुबहात और मुश्तबा चीजों में वाकई हो जाता है वो हराम में भी वाकई हो जाता है। और आपको मैं बताऊं, कोई आदमी डायरेक्ट हराम में नहीं जाता है, पहले मुश्तबा में जाता है उसके बाद फिर हराम में जाता है, ये बड़ा मसला है। तो हमें चाहिए कि हम हलाल रोजी कमाएं, हलाल रोजी खाएं, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को हलाल रोजी खाने का हुक्म दिया है। अब हलाल रोजी के तरीके क्या हैं? हलाल रोजी का तरीका ये है, मुख्तलिफ तरीके अल्लाह और उसके रसूल ने हमको बताए। सबसे आसान तरीका क्या है? ज़राअत, खेती बाड़ी का काम। ये इसलिए कि एक किसान जो है वो मेहनत करता है, वो धरती के सीने को चीर करके गल्ले उगाता है, अपना पेट पालता है, अपने बच्चों का पेट पालता है और हम लोगों तक भी अपना गल्ला पहुंचाता है। तो सबसे बेहतरीन चीज़ क्या है? ज़राअत। इंसान के पास अगर खेती बाड़ी है तो उसको करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक भी कहा कि अगर किसी के पास थोड़ी सी भी जमीन हो तो उसको भी बेकार ना छोड़े, उसमें कोथमीर डाल दो, प्याज डाल दो, लहसुन की खेती बाड़ी, बहुत सारी चीजें हैं। थोड़ी सी भी जमीन जो है उसको भी बेकार मत छोड़ो, वो तुमको बहुत फायदा देने वाली है। तो ज़राअत एक तरीका है। एक तरीका क्या है? तिजारत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतरीन खाना वो है जो इंसान अपने हाथ से कमाकर खाता है। और दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथ से कमाकर खाते थे। आपको मालूम है दाऊद अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, इनका काम क्या था? ये लोहे की चीजों को बनाते थे, लोहे की चीजों को मुख्तलिफ चीजों में ढालते थे, जिरा बनाना, खुद बनाना, हेलमेट बनाना, तो इसी ये कारोबार था उनका। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बढ़ई का कारोबार, जिसको हम फर्नीचर कहते हैं, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ये कारोबार था, वो बढ़ई थे, फर्नीचर का काम करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत का काम, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं, वो दर्जी का काम करते थे, सिलाई का काम करते थे। काम कोई भी बुरा नहीं है, काम कोई भी बुरा नहीं है, आप मेहनत करें, मेहनत करें, अल्लाह ताला उसमें बरकत दिया है। तो एक तो ये है कि ज़राअत, दूसरे तिजारत, और तीसरा सनात और हिरफत, मैन्युफैक्चरिंग। अल्लाह ने आपको सलाहियत दी है, आप कंपनी कारखाना खोलें, अल्लाह आपको तरक्की देगा। इस्लाम कभी भी तरक्की से नहीं रोकता है। बाज लोगों के जहन में ये बात बैठ गई है कि यार हम तरक्की करना चाहते हैं, इस्लाम रुकावट बनता है। ये इस्लाम पर इल्ज़ाम है, ये दीन पर इल्ज़ाम है। आज बड़े से बड़ा आदमी भी उतना तरक्की नहीं कर सकता है जो आज से 1400 साल पहले हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तरक्की किया था। अब हदीस पढ़िए, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रेवड़ात जब उनके बाड़ों से निकलते थे, मदीना की जो मदीना का जो मैदान है वो मैदान उनके रेवड़ों से भर जाया करता था। उनके पास इतने जानवर थे, इतने ऊँट, इतने गाय, इतने बैल, इतनी बकरियाँ और इतने भेड़ थे। कितनी दौलत दी थी अल्लाह ने। अल्लाह ने आपको कभी भी रोजी से मना नहीं किया है, तरीका सही होना चाहिए। आप दुनिया के सबसे मालदार आदमी बन जाएं, आप मुल्क व मिल्लत की खिदमत करें, इस्लाम हमको यह इजाजत देता है, तरीका सही होना चाहिए। और बहुत सारे लोग कहते हैं, और अब तो बहुत अच्छे लोग भी ये बात करने लगे हैं, कहते हैं नहीं भाई हलाल से तो आदमी तरक्की नहीं कर सकता। कैसी गंदी सोच है, कैसी गंदी जहनियत है। हमने अच्छे अच्छे लोगों को कहते हुए सुना है कि भाई हलाल से आदमी तरक्की नहीं कर सकता। अरे हलाल से ही तरक्की कर सकता है, ये अल्लाह का वादा है। तरक्की वही करेगा जो हलाल को अपनाएगा, हराम से कभी तरक्की नहीं हो सकती है। इसलिए मेरे भाइयों, हमेशा हलाल तरीका अपनाएं। तो ज़राअत है, तिजारत है, सनअत व हिरफत है। और इसी तरीके से अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आपके पास डिग्रियां हैं, आपने पढ़ी हैं, तो आप कहीं पर आप नौकरी भी कर सकते हैं। हज़रत
मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल तक अपने ससुर की खिदमत की थी, आप भी कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं मक्का के लोगों की बकरियां चंद किरात के बदले में चराया करता था। आप किसी कंपनी में काम करें, कारखाने में काम करें, हमारा इस्लाम इसकी इजाजत देता है, कोई हर्ज नहीं है। तो ये चंद बातें थी रिस्क हलाल के ताल्लुक से जो मैंने आपके सामने पेश किया। वक्त ख़त्म हो चुका है और वैसे भी आप लोग काफ़ी देर से बैठे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे भी और आप तमाम हजरात को भी रिस्क हलाल के लिए कोशिश करने की तौफीक इनायत फरमाए। बड़ी बेहतरीन मजलिस थी माशाल्लाह, आप लोग बड़े सुकून के साथ सुन रहे थे और बहुत अच्छा लग रहा था। अल्लाह ताला इसको कायम दायम रखे। और जिन लोगों ने ये प्रोग्राम मुनाकिद किया है, सबको इकट्ठा होने का, कुछ सुनने और सुनाने का मौका फराहम किया है, अल्लाह ताला उनको दीन और दुनिया की भलाई नसीब फरमाए। अल्लाह ताला ऐसे प्रोग्राम बार बार मुनाकिद करने की अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत फरमाए। और आप लोगों से गुजारिश है कि जहाँ भी दीनी प्रोग्राम हो आप पहुँचने की कोशिश करें। जिस तरीके से आपकी मस्जिद में प्रोग्राम हुआ बहुत सारे लोग आए, इसी तरह जब दूसरी मस्जिदों में प्रोग्राम हो आप भी वहाँ जाएँ, एक दूसरे से जुड़ें, इससे प्यार मोहब्बत बढ़ती है। बहरकैफ अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। हलाल कमाने की, हलाल खाने की अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत फरमाए। हराम कमाई से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे बच्चों की, हमारे नस्लों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे। खातमा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।